हेलो दोस्तों, मैं जट बघेल आपके लिए एक नया स्नैक लेके आया हूँ। इस स्नैक को हम लोग कॉन्सेप्ट में और करीबन 7 बजे बैंक मैनेजर से भी पता चला उनके बगल में एक स्नैक घुसा हुआ है जो कि एक एल्बिनो कोबरा था और ये काफ़ी जहरीला है। इसमें न्यूरोटॉक्सिन जहर होता है और ये भी आम कोबरों की तरह 60 मिलीग्राम जहर भी छोड़ता है और इसके फन के पीछे कोई चिन्ह नहीं होता, इसी से इसका पहचान होता है कि ये एल्बिनो कोबरा है और ये काफ़ी बड़ा है। लगभग इसका एज 20 साल की उम्र में है। और दोस्तों, मैं आपको काफ़ी सारे दोस्तों के साथ मीट कराना चाहता हूँ जो मेरे साथ आज कैमरे में आएंगे। तो मैं सारे लोगों को बुलाना चाहूँगा, आ जाए। तो दोस्तों, ये मेरे फ्रेंड है, मेरी टीम है, हम एक परिवार की तरह काम करते हैं। तो अगर कहीं किसी के यहाँ सांप निकलता है तो ज़रूर बेशक मेरे को कॉल करिए। अगर मैं कभी किसी का कॉल रिसीव नहीं कर पा रहा हूँ तो मेरे टीम मेंबर है, उनसे आप संपर्क करना चाहते हैं। जैसे छोटू है, ये भी धर्मनगरी में ही रहता है, इसका मोबाइल नंबर है 62 ये छोटू का नंबर। अगर मैं फ़ोन नहीं उठा रहा हूँ इनको फ़ोन करिए। हमारे कैमरामैन वीरेंद्र भैया, उनका भी नंबर है 62633527। ये वीरेंद्र भैया का नंबर है, ये भी धर्मनगरी में ही रहते हैं। अगर कहीं निकलता था तो जरूर मुझसे संपर्क करिए। और हमारे साथ बाबू भी है, विवेक कौशिक, और ये हमारे टीम के सलाहकार हैं, इनका भी नंबर है 93487103। ये सारे हमारी टीम मेंबर है। और भी हमारी टीम मेंबर है जो किसी कारणवश नहीं आ पाए, तो इतना नंबर में आप कहीं पे भी फ़ोन करिए, हम आपके घर तक जरूर आएंगे। तो मैं आपको एक कोबरे से रूबरू कराता हूँ। तो दोस्तों, इंतज़ार घड़ी ख़त्म होती है और मैं आपको एक अच्छे खासे मोटे तगड़े कोबरे से मुलाकात कराता हूँ। ये कोबरा काफ़ी सुंदर है, मेरे ऊपर काफ़ी भड़का हुआ है, क्योंकि सांप को मैंने कल रात से इसमें पैक करके रखा। ये एल्बिनो कोबरा बात ये स्नैक पहचान के हिंदी क्या बोलते नहीं, क्या बोलते बताइए। हुंड, हुंड इसका पहचान होता है। हुंड का मीनिंग होता है इसका फन के पीछे अगर ये कोई चिन्ह है तो ये दो कोबरे के पहचान है। पहला स्पेक्टिकल कोबरा जिसको हम लोग चश्मा कहते हैं, और दूसरा एक होता है मोनोस्लेट कोबरा जो जहर को स्प्रेड 3 मीटर तक कर सकता है। ये सारे सांप में न्यूरोटॉक्सिन जहरी होता है जो 3 मीटर के साथ साथ अपने वेनम को आँख तक पहुँचा आराम से। ये सांप अक्सर हमारे घरों में चूहे, मेंढक ऐसी चीज़ों को खाने के लिए आते हैं और ये अक्सर इंसानी आबादियों में मिल जाता है। ये सांप करीबन 20 साल का है और इसे हम फॉरेस्ट में रिलीज करेंगे। साथियों, इसे हिंदी में केवुअन और फनीक और भारतीय नाग के नाम से जानते हैं। ये सांप हमारे हिंदू धर्म में देवता भी कहा जाता है। इसे नाग पंचमी में अक्सर हम दूध पिलाते हैं। दूध पिलाने से सांप में ऐसा कोई एंजाइम होता है नहीं जिससे वो दूध को डाइजेस्ट कर सके। अगर हम इसे दूध पिलाते हैं तो ये दूध में होता है कैल्शियम बोन के लिए होता है और सांप में ऐसा कोई बोन नहीं होता जिसे वो पचा सके, जिससे ये उल्टी, दस्त, मलेरिया, बुखार ऐसे और लास्ट में डेथ। तो मेरी गुजारिश है ग्रामीण, तो ये अंधविश्वास है। सांप का जो जीव होता है वो फटा होता है, वो नहीं अपने दूध को गाय के दूध को खींच नहीं पाता। इसलिए मेरी गुजारिश है कि आप लोग दूध ना ही पिलाएं।
कोबरा है। यही लकड़े नाम, यही लकड़े गेहुवन, यही लकड़े डोमी, यही लकड़े फनी। ये हमारे छत्तीसगढ़ का देवता भी है। चलो दोस्तों, मैं इसको आपको दिखाना चाहूँगा इसका दांत। दोस्तों, ये इसका दांत है और इसका वेनम आप देख सकते हैं काफ़ी करीब से। कोबरा, सॉरी ये दिखा नहीं रहा है। तो दोस्तों, इसे हम आप फॉरेस्ट में जल्दी रिलीज करेंगे। ऐसे प्राकृतिक में प्रवेश में ये सब आप हमारे इको बैलेंस सिस्टम को बचाए रखता है। चूहे हर महीने बच्चा देते हैं, मतलब 12 महीने में 12 बार, और ये साल में एक बार बच्चा देता है। तो ये खाने के लिए चूहे, मेंढक ऐसी चीज़ों को हमारे घर में आ जाता है। इसे बचाए रखने के लिए हमें ज़रूरत है। ये प्राकृतिक का एक गॉड गिफ्ट है और ये किसानों के लिए एक सर्व मित्र, जो हमारे भूखलन, मृदा अपरदन जैसे चीज़ों को ये बचाए रखता है। तो इसे ना मारे। अगर कहीं से निकलता है तो मुझे ज़रूर बुलाएं। अगर मैं नहीं आ पाता तो मेरी टीम आएगी और इसे रेस्क्यू करेगी। तो हम इसे अब फॉरेस्ट में जल्दी से जल्दी इसे रिलीज करके इसे नेचर में खुले छोड़ देने के लिए हमेशा हमेशा के लिए आज़ाद करते हैं। इसकी पहचान, ये जो इसकी धारियाँ हैं, ये गेहूं के आकार का होता है, इसलिए इसे गेहूं कहा जाता है। और ये ब्लैक ये लगभग 1.5 मीटर का है। इसका एज 20 साल है। तो थैंक यू दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। Pag pega, paga, sa tuyo, chino.